जहिन्द, मैं ललिद खतरी और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV इंडिया कुछ दिनों पहले साल 2020 के लिए दुनिया के विभिन देशों के पासपोर्ट की रैंकिंग जारी की गई है इस मामले में सबसे विश्वसनी है मानी जाने वाली कंपनी हैंली पासपोर्ट इंडेक्स जारी किया है इसे जारी करने वाली कंपनी ने कहा है कि सूची में कुल 199 अलग-अलग देशों के पासपोर्ट और 227 घूमने की जगहों को शामिल किया गया है नई वीज़ानीतियां लागू होने के बार की आखड़ों के अधार पर ये सूचियांग बनाई गई है और इस सूचि में दुनिया के सबसे ताकतवऱ पासपोर्ट से लेकर सबसे कमजोर तक्का जिक्र है कि आप जानते हैं कि किस देश का पासपोर्ट है सबसे ताकतवर नहीं तो आज हम आपको बताते हैं कि इसके साथ ही सूची में आकिर भारत का स्थान कहां है ये भी आज हम आपको बताएंगे इसके साथ ही हम बताएंगे कि किस आधार पर किसी देश के पासपोर्ड को ताकतवर या कमजोर बताया जाता है दरसल Henley Passport Index 2020 के अनुसार दुनिया का सबसे ताकतवर पासपोर्ड जापान का है इस सूची में जापान पहले स्थान पर है इतना ही नहीं जापान पिछले तीन सालों से लगातार सबसे ताकतवर पासपोर्ट के मामले में पहले स्थान पर कायम है खास बात यह है कि जापान के नागरिकों को दुनिया के 191 जगहों पर जाने के लिए पहले से वीजा लेने की जरूरत नहीं है इस दूची में भारत को मिला है 84 वास्थान भारतिय नागरिकों को दुनिया के 58 देशों में वीजा मुक्त परवेश है यानि पहले से वीजा लेने की जरूरत नहीं है लेकिन इनमें एक भी विक्सित देश नहीं है पीछले 15 सालों में भारत की रैंकिंग काफी नीचे आई ह चलिए अब आपको बताते हैं कि भारतिय पास्पोर्ट की साल दर साल दुनिया में क्या रैंकिंग रही है 2014 में 76, 2015 में 88, 2016 में 85, 2017 में 87, 2018 में 82 और 2020 में रैंकिंग है 84 वहीं किसी देश के नागरिक को उनके पास्पोर्ट पर दुनिया के कितने देशों में जाने के लिए पहले से वीजा लेने की जुरूरत नहीं पड़ती उसी अधार पर हैंली पास्पोर्ट इंडेक्स तैयार किया जाता है इसके अलावा यह रैंकिंग इंटरनेशनल एयर ट्रांस्पोर्ट एसोसेशन के परियतन संबंधी आकडों के अधार पर भी तैय होती है अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो MTTV इंडिया के पेज को फॉलो करें और अगर यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंग के साथ मैं ललित खत्री अगर पर यहां सब्सक्राइब करें घपerez हां जommतर ढूर इंग झाल